हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। आज मैं खांसी का दवा बनाने जा रही हूँ, जिसके लिए अदरक है, इसको इस पे घस लूँगी ऐसे। अदरक मेरा घस आ गया है। ये जो बचा है इसको मैं चाय के लिए रख दे रही हूँ, चाय में डाल दूँगी। अब एक गुड़ है, इसको भी घस दे रही हूँ। अच्छा, काट के डालूँगी, घसने पर अच्छा से गल जाता है। देखिए, अदरक और गुड़ घसा गया है। अब इसमें तेल डालूंगी। गैस पे मैं जाली रख दी हूँ। अब इस पे गुड़, अदरक और सरसों का तेल इसको पकाऊंगी, चम्मच से चला चला के। ये अब मेरा पकने लगा। देखिए मेरा ऐसे चला चला के इसको पकाएंगे जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। बहुत अचूक दवा है खांसी का। मैंने खुद आजमाया है, अपनी खांसी को ठीक की हूँ। 2-3 महीने से परेशान थी खांसी से, एलर्जी से। ये आराम हो गया है मेरा। अदरक का काढ़ा मेरा तैयार हो गया है। अब गैस को बंद कर देंगे, इसको ऐसे थोड़ा ठंडा करेंगे। उसके बाद आएंगे। देखिए इसमें तेल है, तेल को इसको चम्मच से उठा कर पिएंगे, इससे खांसी आराम मिलती है। गरम गरम तेल रहता है, थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब इसको पिएंगे। ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना है, जितना कि बर्दाश्त हो जाए। बर्दाश्त होने के बाद खूब ठंडा करके नहीं खाना है। देखिए ऐसे गरम है। देखिए तो ठंडा होने के बाद इस स्टेज में आ गया है, तेल अलग हो गया है। अब इसको उठा के इसे तेल को पी सकते हैं, खा सकते हैं। ऐसे चाय इससे मिला के सब्जी में उठा के खा लीजिए, आराम मिलेगा। चलती हूँ।